भाई क्या स्पीड हो गई भाई, देखो गाड़ी की स्पीड ये होना चाहिए, करीब से हो गया ना नजदीक से हाँ। भाई फोन गिर जाएगा। कितने लोग स्पीड है जी पानी मच्छा वाले सामने आ रहा तो पीछे भागना आगे ना कहाँ है मछली? इधर है कि इधर है कि मच्छा पकड़ा ना चारों वाले सारे सीधा नीचे आते हैं ना भाई, कुछ भी चांस ही नहीं बचने। ये कट्टा इसलिए बना है।